तो दोस्तों, माय नेम इज़ डॉक्टर अजय कुमार, एक होम्योपैथिक फिजिशियन एंड कंसल्टेंट। दोस्तों, एक कफ और फीवर का केस जो कि काफ़ी दिनों से पेशेंट को आ रहा था। पेशेंट ने काफ़ी इलाज कराया, एलोपैथिक इलाज कराया, लेकिन ठीक नहीं हो रहा था। जब तक पेशेंट दवाई खाता था, जब तक उसको आराम रहता था, जैसे दवाई छोड़ता था उसकी तकलीफ़ें बढ़ जाती थी। तो पेशेंट हमारे पास आया तो मैंने उनसे पूछा, ये सब कैसे हुआ, ये सर्दी खांसी जुकाम कैसे हुआ। तो उन्होंने बताया कि मैं एक जगह घूमने गया था दर्शन के लिए, और वहाँ पर नदी में नहाया। नहाने के बाद जब मैं घर वापस लौटा तो मुझे बुखार आ गया। बुखार साथ में खांसी भी शुरू हो गई, जुकाम भी हो गया। मैंने पहले अंग्रेज़ी दवाई काफ़ी खाई, कई लोगों डॉक्टर को दिखाया, लेकिन जब तक दवाई खाई, जब तक मुझे आराम रहता था, और जैसे दवाई मैं छोड़ देता हूँ और मेरी तकलीफ़ें बढ़ने लगती हैं। खांसी मेरी जा ही नहीं रही, बुखार मेरा उतर जाता है फिर चढ़ जाता है। तो फिर इस आधार पर जो पेशेंट ने बताया, मैंने कुछ रूब्रिक्स लिए, और इस आधार पर मैंने उनको रस्टॉक्स 30 दी। तो रूब्रिक्स मैंने पहला रूब्रिक्स लिया जर्नल बाथिंग, कोल्ड बाथिंग एग्रावेशन। दूसरा रूब्रिक्स लिया जर्नल बाथिंग वाशिंग जर्नल सी बाथिंग एलिमेंट फ्रॉम। तीसरा रूब्रिक्स लिया कफ बाथिंग एग्रावेशन। तो मैंने उनको रस्टॉक्स दी, और एक हफ्ते के लिए दी रस्टॉक्स, कंटिन्यूस खिलाया उनको, और साथ में जो रूटीन दवाई हैं वो दी। एक हफ्ते के बाद जब वो वापस आए तो खांसी कुछ हद तक ठीक थी, बुखार तो बिल्कुल ठीक था। फिर मैंने उनको 200 की रस्टॉक्स की 3 डोज दी, और साथ में एसएल दी। फिर एक हफ्ते बाद बुलाया तो खांसी बिल्कुल ठीक थी, बुखार बिल्कुल ठीक था, और उनको अब काफ़ी अच्छा महसूस हो रहा था। फिर मैंने उनको एसएल दे दिया, और फिर उसके बाद वो ठीक हो गए, और फिर वो नहीं आए। दोस्तों, किसी भी एक्यूट केस में को ट्रीट करने के लिए हमें सबसे पहले एक्साइटिंग काज को जानना बहुत ज़रूरी होता है। अगर हमें एक्साइटिंग काज मिल जाए तो हम पेशेंट की दवा और उसकी डायग्नोज बहुत जल्दी कर सकते हैं। डॉक्टर हेनीमैन एफोरिज्म 5 में वो एक्साइटिंग काज के बारे में खूब बताते हैं कि उन्होंने समझाया कि अगर आपके पास कोई एक्यूट डिजीज़ के लिए आया है तो सबसे पहले हमें एक्साइटिंग काज को जानना बहुत ज़रूरी होता है। दोस्तों, यदि यह वीडियो आपको पसंद आया है तो इसे लाइक करें, इस पर कमेंट्स करें, और अपने दोस्तों को शेयर करें। थैंक यू।